प्रकृति के खूबसूरत नज़ारे किसी चमत्कार से कम नहीं लगते। ये वो तोहफा है जो प्रकृति ने हमें दिया है, जिसे हम देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। विश्व के कोने कोने में प्रकृति के ऐसे दिलकश नज़ारे हैं जिसे देखने के लिए हम कहां कहां नहीं चले जाते हैं। दुनिया भर में ऐसे कई एडवेंचर प्लेसेस हैं जिसे देखकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं। एडवेंचर के शौकीन लोग कुछ भी कर गुजरने की क्षमता रखते हैं। ना तो उन्हें पहाड़ों की ऊंचाई से डर लगता है और ना ही समुद्र की गहराई से। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।